मैं चांद को जमीन पे ला तो दूं, मगर किस लिए? मैं चांद को जमीन पे ला तो दूं, मगर किस लिए? मैं तेरे कानों में कुछ फुसफुसा तो दूं, मगर किस लिए? मैं चांद को जमीन पे ला तो दूं, मगर किस लिए? और तेरे कानों में कुछ फुसफुसा तो दूं, मगर किस लिए? एक रिश्ता था तुझसे जो तुझे मना लिया करते थे बेवजह, एक रिश्ता था तुझसे जो तुझे मना लिया करते थे बेवजह, क्या कहती है तुझे मना लूं, मगर किस लिए? तो जो कविता मैं आपके सामने पेश करने जा रहा हूं, उसका शीर्षक है मैं दरिया तू साहिल। तो एक्चुअली एक लड़का है जो अपनी प्रेमिका से बेइंतहा मोहब्बत करता है, लेकिन उसे पता है कि क्या होना है लेकिन फिर भी अपने दिल के कहीं कोने में वो एक चित्र बनाता है, और फिर वो क्या कहता है आपसे, वो ये कहता है कि मैं दरिया बन बहता रहता तुम बन साहिल आ जाते तो, मैं दरिया बन बहता रहता तुम बन साहिल आ जाते तो, मैं खुद में ही डूबा करता तुम मुझको मुझसे पार लगाते तो। तुम लड़ते लहरों से मेरी और मुझ में ही समा जाते, तुम लड़ते लहरों से मेरी और मुझ में ही समा जाते, कैसा होता इस सब में ही एक दूजे के हो जाते तो, मैं दरिया बन बहता रहता तुम बन साहिल आ जाते तो। अच्छा, जब इंसान इश्क में होता है और जिससे वो इश्क करता है उसके साथ होता है, तो वो चाहता है कि लम्हा वहीं रुक जाए, वो चाहता है कि बस ये वक्त रुक जाए और ये मेरे साथ ही रहे। तो उसके लिए वो ये कहता है कि कैसी कश्ती कौन किनारा गर फिर हम मिल जाते तो, बहते जाते संग संग यूं ही एक दूजे के हो जाते तो, और मुझ में ही फिर हम खो जाते एक दूजे से मिलने को, कैसा होता वक्त ठहरता बादल भी घिर आते तो, मैं दरिया बन बहता रहता तुम बन साहिल आ जाते तो। और मुझ में ही संसार हमारा हम तुब जब बनाते तो, पानी का हम महल बनाते लहरों से उसे सजाते तो। मुझ में ही संसार हमारा हम तुम जब बनाते तो, पानी का हम महल बनाते लहरों से उसे सजाते तो, कोई ना होता साथ हमारे और ना होता पास कोई, कोई ना होता साथ हमारे और ना होता पास कोई, कैसा होता भंवर भी आती हमको सैर कराने को, मैं दरिया बन बहता रहता तुम बन साहिल आ जाते थे। और किसी भी प्रेम प्रसंग में सब कुछ ठीक ठाक हो जाए ऐसा कभी हो ही नहीं सकता। ये बोलते हैं ब्रेकअप पैचअप ये चलता रहता है जब तक वो अपने मुकाम पे ना पहुंच जाए, चाहे वो कुछ भी हो। तो इसलिए ये लिखी है अगली चार लाइनें मैंने इसके लिए कि कैसा होता मुझ में ही कभी हम तुम गुम हो जाते तो, कैसा होता मुझ में ही कभी हम तुम गुम हो जाते तो, मेरी ही हर बूंद से एक दूजे का पता पूछते जाते तो, कैसा होता मुझ में ही कभी हम तुम गुम हो जाते तो, मेरी ही हर बूंद से एक दूजे का पता पूछते जाते तो, पर सोचो कहीं फिर भी अगर हम मिलना पाते कैसा होता हमें मिलाने खुद सांवरिया आते तो, मैं दरिया बन बहता रहता तुम बन साहिल आ जाते तो। तो अंत में जो सच है अपने विचारों से अपने सपनों से निकल के वो बता रहा है, उसको देखिएगा कि पर ना मैं दरिया ना तू साहिल ना ये इश्क कभी हो पाएगा, ना मैं दरिया ना तू साहिल ना ये इश्क कभी हो पाएगा, हम कहीं तुम कहीं वक्त बन पंछी उड़ जाएगा, कौन संभाले चंचल है यह दिल फिर भी कहता रहता है, कौन संभाले चंचल है यह दिल फिर भी कहता रहता है, मैं काना बन तान छेड़ता तुम बन राधा आ जाते तो, मैं दरिया बन बहता रहता तुम बन साहिल आ जाते तो। तो मैं सॉरी, मैं थोड़ा शेक कर रहा हूँ क्योंकि फर्स्ट टाइम है मेरा, तो
दूसरी जो कविता मैं आपके सामने प्रस्तुत करने जा रहा हूँ उसका शीर्षक है सफ़र लंबा है बहुत। अभी मेरी सरदार जी से बात हो रही थी किसी टॉपिक पे, तो मैंने बोला था मैं इसी के ऊपर बोलने जाऊँगा, सुनिएगा ध्यान से। तो ऐसा होता है, एक व्यक्ति विशेष जब जन्म लेता है तो अपनी पहली श्वास से अपनी आखिरी श्वास तक वो सिर्फ लड़ता है, स्ट्रगल करता है किसी भी एंगल से, किसी भी चीज़ के लिए। डिफरेंट टाइप ऑफ स्ट्रगल्स सबके लाइफ में होते हैं। तो उसके लिए कवि लिख रहा है कि सफ़र लंबा है अभी और थकान बहुत है, सफ़र लंबा है अभी और थकान बहुत है, चलना तो पड़ेगा फिर भी, अभी दूर मकाम बहुत है। और रास्ते भी आसान कहाँ हैं, मुश्किलें हैं बहुत, रास्ते भी आसान कहाँ हैं, मुश्किलें हैं बहुत, ज़िंदगी है छोटी सी और ज़रूरी काम बहुत है, सफ़र लंबा है अभी और थकान बहुत है। और महलों की आस रखते होंगे रखने वाले, महलों की आस रखते होंगे रखने वाले, हम रब वाले हैं, हमारे कदमों में ज़मीन सर पे आसमान बहुत है। और मिलेगी मंजिल एक रोज़ हमें भी जनाब, मिलेगी मंजिल एक रोज़ हमें भी जनाब, मुट्ठी में समेटे हम भी अरमान बहुत हैं, सफ़र लंबा है अभी और थकान बहुत है। तो के बांटनी चाहिए खुशियाँ अपने हिस्से की ज़माने में, के बांटनी चाहिए खुशियाँ अपने हिस्से की ज़माने में, क्योंकि गम देने को तो यहाँ आवाम बहुत है। और अगली लाइन ध्यान से सुनिएगा, ये आपके दिल में उतरनी चाहिए कि बांटनी चाहिए खुशियाँ अपने हिस्से की भी ज़माने में, क्योंकि गम देने को यहाँ आवाम बहुत है। और हर कोई तोड़ जाता है दिल पगले का, हर कोई तोड़ जाता है दिल पगले का, माँ कहती है बेटा नादान बहुत है। आखिरी की लाइनें जो हैं कि बिखेरते चलना हंसी यहाँ लबों पे ज़माने के कभी काली, के बिखेरते चलना हंसी यहाँ ज़माने के कभी काली, खुश रहने के लिए बस इतनी पहचान बहुत है, और बहुत देर हो गई चलो चलते हैं अब, बहुत देर हो गई चलो चलते हैं अब, जाना दूर है बहुत और हो चली शाम बहुत है। धन्यवाद। कभी किसी की ज़िंदगी में काफ़ी वक्त पहले एक ऐसा हादसा हुआ था कि कोई छोड़ के चला गया था किसी को, हाँ तो बिना कोई अल्टीमेटम दिए हैं, तो उसके बाद उसने ये लिखा था कि हर रिश्ता कायम नहीं होता मुकम्मल होने को, हर रिश्ता कायम नहीं होता मुकम्मल होने को, कुछ बेवजह चले जाते हैं दिल तोड़कर, और आज अजनबी बने बैठे हैं वो हमसे, जिन्हें मुकद्दर बनाया था हमने मंजिल को छोड़कर। के रिश्ते गुफ्तगू से शुरू होते हैं कायम होना, के रिश्ते गुफ्तगू से शुरू होते हैं कायम होना, लाजमी है ख़त्म भी हो वजह बोलकर, और के यूं ही रुखसत नहीं होना किसी की ज़िंदगी से है दोस्त खामखां बेवजह मुंह मोड़कर। वो कहता है वो आग है उसमें तपिश बहुत है, वो कहता है वो आग है उसमें तपिश बहुत है, जला देगा मुझे वो हवाओं का रुख मोड़कर, और अरे टकराए तो सही एक दफ़ा हम सैलाब हैं, अरे टकराए तो सही एक दफ़ा हम सैलाब हैं, हम तूफ़ानों में निकलते हैं समंदर ओढ़कर। और एक दफ़ा रूबरू हो जाए कहीं मुझसे, और एक दफ़ा
रूबरू हो जाए कहीं मुझसे, भिगा दूंगा मैं उसे सारा दरिया निचोड़ कर। और बड़े बेगैरत हो सुनो यार ख्वाब मेरे तोड़ के, और बड़े बेगैरत हो सुनो यार ख्वाब मेरे तोड़ के, आराम से सोते हो तुम चादर ओढ़ कर। और मैं कभी बार रूह में उतर जाता हूँ, पहली बार आप लोगों में उतर रहा हूँ, वैसे अपनी उतरता हूँ, चीज़ें देख के खुश होता रहता था। अच्छा तो आगे, गलत फहमी में है कि अब रूबरू नहीं होना, गलत फहमी में है कि अब रूबरू नहीं होना, मैं जा चुका हूँगा उसका शहर छोड़कर, और रुखसती इश्क से हुई है ज़माने से नहीं, रुखसती इश्क से हुई है ज़माने से नहीं, मुलाकात ज़रूर होगी किसी ना किसी मोड़ पर। और तिजारत गार था वो जिससे मोहब्बत कर बैठे, तिजारत गार मतलब मुनीम जो बही खाता देखता है, तिजारत गार था वो जिससे मोहब्बत कर बैठे, नफ़ा नुकसान देखने लगा इश्क इश्क की किताब खोलकर, और हम गलत थे यही सोचे बैठे थे, हम गलत थे यही सोचे बैठे थे, भला दिल लगाया जाता है कहीं नाफ तोल कर।